हल्का सा एकदम बस।
Ya. Ini kalau ada setelah jarak kita nih, dengan sini lagi wajah ya. Maju. Itu mesin kalau ada kali ya. Apa lah?
हल्का विस्फोटक बने। साइड वाला पीछे वाला है ना, ऊपर वाला भी। तो उठा देना तो पानी। आएंगे तभी जमा होगा। आएंगे चाहे नहीं आएंगे, अभी किसी का जमा नहीं हुआ है। क्योंकि रखा देखिए अंदर अभी तो अपना हमारा भरा हुआ है, इनका बाकी भरना है, संजय का बाकी है, आपका भी सही नहीं भरा हुआ है। हाँ सही नहीं भरा हुआ है। अभी देखिए उसमें कहाँ पर कमी है, मेरा वाला सही भरा हुआ है, तो उसको देख कर के वहाँ लिखवाना होगा। साइन कर दिए हैं यहाँ पर। अच्छा भी कमी है उसमें, मामा जी बोले। हाँ तो हो जाएगा। संजय आ जाए तो सोचेंगे सबका एक ही बार लेके जाएंगे। अब एक आदमी के लेके जाएंगे, फिर एक आदमी के टाइम है, अभी महीना भर चल जाएगा। मस्त।